So hello guys and welcome back to my channel Pratesh Kaistha. So today's topic we are going to talk about is nothing but slit lamp biomicroscopy. तो स्लिट लैम्प बायोमाइक्रोस्कोपी के बारे में हम बात करें तो इससे पहले हमें एक पता होना चाहिए कि स्लिट लैम्प एक कॉमन इंस्ट्रूमेंट है जो हमारी आई को एग्जामिन करने के लिए यूज़ होता है. सो टॉकिंग अबाउट सम इंट्रोडक्शन ऑफ स्लिट लैम्प बायोमाइक्रोस्कोपी वी शुड स्टार्ट दैट इंस्ट्रूमेंट डिजाइन स्पेशली टू एग्जामिन द आई एंड एडनेक्सा. टॉकिंग अबाउट सेकेंड पॉइंट, ऑपरेशनल कॉम्पोनेंट्स कंसिस्ट ऑफ बायनोकुलर माइक्रोस्कोप एंड अ लाइट सोर्स प्रोवाइड्स लाइट इन द फॉर्म ऑफ स्लिट to observe various ocular structures. काफ़ी सारे ocular structures जैसे कि eyelids, cornea, हमारा anterior, हमारा vitreous, इन सबको देखने के काम आता है. प्रोवाइड stereoscopic व्यू ऑफ एक्सटर्नल adnexa, एक्सटर्नल आई, anterior chamber, iris, lens and anterior vitreous. Talking about optical principle, it depends upon the two systems, illumination and observation. Now talking about that, जो इसका फोकाई होता है, फोकाई इज ऑन द सेम प्लेन. एंड टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट पॉइंट, वी हैव वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ कंपाउंड माइक्रोस्कोप इन विच ऑब्जेक्टिव लेंस इज प्लस 22 डायप्टर्स एंड आईपीस इज 10 टू 14 डायप्टर्स. एडजस्टेबल इल्यूमिनेशन सिस्टम इज देयर इन स्लिट लैम्प. नाउ टॉकिंग अबाउट द टाइप्स ऑफ इल्यूमिनेशन सिस्टम एंड द एग्जामिनेशन, वी हैव जेल स्लिट लैम्प एग्जामिनेशन एंड हैंग स्लिट लैम्प एग्जामिनेशन. इन जेल स्लिट लैम्प एग्जामिनेशन वी हैव लाइट सोर्स इज एट द बॉटम एंड द इन हैंग स्ट्रेट स्लिट लैम्प वी हैव द लाइट सोर्स ऑन द टॉप. टॉकिंग अबाउट पार्ट्स ऑफ स्लिट लैम्प, वी हैव टू, मैकेनिकल सपोर्ट एंड ऑब्जर्वेशन. मैकेनिकल सपोर्ट वी हैव फोरहेड रेस्ट, चिन रेस्ट, फिक्सेशन टारगेट, पावर सप्लाई यूनिट, जॉयस्टिक, binocular eyepieces, camera adapter, observation tube, magnification changer. Now talking about illumination system, we have light source halogen xenon W lamp 22 lakh to 4 lakh lux. Now talking about condenser lens system of two plano convex lens and cortico vitreous in opposition. Slit lamp and other diaphragm stiphonic slits are there. Projection lenses are there, reflecting mirrors are being used in this. Now talking about adjustment and illumination system, the slit lamp illumination system must have demarcated edges and be adjustable. जो इसकी light system होता है वो adjustable होता है, मतलब movable होती है. Slit width and height must be adjustable such that they can be shaped and passed from a slit to a circle be projected. Increase illumination method, हम illumination को कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं. Graduated slit width, size of lesion, ability to rotate light housing and must have ability to displaced of offset sideways, means the light jo hai wo hamari side ki taraf dispersed honi chahiye. Talking about filters, we have five types of filters: green, ND filters, polarizing filters, cobalt blue and the Kodak Vatten number 12 yellow filter. Green filter is used when looking for the corneal and iris neovascularization. Iris and corneal neovascularization ke liye hota hai. जो एनडी फिल्टर्स होते हैं वो ब्राइटनेस को रिड्यूस करते हैं और कंफर्ट पॉइंट को इजीली फाइंड करने में हेल्प करते हैं. पोलराइजिंग फिल्टर्स जो हैं वो रिड्यूस करते हैं अनवांटेड स्पेकुलर रिफ्लेक्शन एंड एनहांस द विजिबिलिटी सुटेबल डिफेक्ट्स, मींस जो हमारा अंदर डिफेक्ट है उसको मतलब बारीकी से बिल्कुल देखने में हेल्प करते हैं. कोबाल्ट ब्लू फिल्टर जो है, इन दिस इट इज़ हेल्पफुल टू फ्लोरोसेंट स्टेनिंग एंड केराटोकोनस फिशर रिंग्स, इन दिस दे आर यूज्ड. नाउ अबाउट द कॉटन रैटन नंबर 12, वी हैव barrier filter placed in front of viewing system, enhance green staining, means the green staining used, it helps to enhance those only. Now talking about the next point, we have procedure. In procedure we have to first of all position the patient, then adjust the chin rest ko adjust karna hai, forehead rest ko adjust karna hai, switch on the slit lamp with minimum illumination, in minimum illumination ke sath usko start karna hai, use the focusing rod to adjust and focus the eyepiece. Now start the observation. Order of examination कैसे होती है कि पहले tears, फिर lid margin, conjunctival area, cornea, anterior chamber, iris, lens and anterior vitreous, ये सब हमें इस procedure में दिख सकते हैं. Illumination technique we have three: diffuse, direct and indirect. In diffuse, the angle between microscope and illumination system should be 30 to 45 degree. Slit width should be widest. Filter to be used is diffused filter and magnification from low to medium. Indirect we have, it involves the placing the light source at the angle of about 40 to 50 degree.
इसे 40-50 degree के एंगल के माइक्रोस्कोप पे रखा जाता है। अरेंजमेंट परमिट होती है लाइट बीम एंड माइक्रोस्कोप टू बी शार्पली फोकस्ड। वाइट बीम डायरेक्ट इल्यूमिनेशन जो होगी वो कॉमनली यूज प्रीलिमिनरी टेक्निक होगी टू इवैक्यूएट लार्ज एरिया, ताकि इवैल्यूएट जो इवैक्यूएट नॉट इवैल्यूएट ज़्यादा से ज़्यादा एरिया को इवैल्यूएट करने में हेल्प करेगी। इनडायरेक्ट इल्यूमिनेशन वी हैव 3 points, जो बीम है वो फोकस्ड होगी एट एरिया में टू एडजस्ट द ऑकुलर टिश्यू टू बी ऑब्जर्व, किसी पर्टिकुलर ऑकुलर टिश्यू को देखने में। मेन अडेप्टेशन एग्जामिनेशन टू बी डायरेक्ट विंसिटी ऑफ कॉर्नियल एरियाज ऑफ रिड्यूस्ड ट्रांसपेरेंसी, एग्जाम्पल इनफिल्ट्रेट्स, कॉर्नियल स्कार्स, इन सबको देखने में हेल्प करती है। इल्यूमिनेशन वी हैव नैरो टू मीडियम स्लिट बीम एंड डिसेंटेड बीम इज द बीम यूज इन दिस इल्यूमिनेशन। सो दिस वॉज सम बेसिक नॉलेज अबाउट स्लिट लैम्प, इट्स पार्ट्स, इट्स इल्यूमिनेशन सिस्टम एंड इट्स प्रोसीजर एंड वेयर इट इज यूज। सो दिस वॉज ऑल अबाउट स्लिट लैम्प बायोमाइक्रोस्कोपी।